إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال تعالى في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين زی وقار بزرگوں عزیزوں نوجوانوں پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی بڑائی پاکیزگی برتری اللہ مالک الملک ذو الجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہے جس ذات باری تعالیٰ نے ساری انسانیت کو پیدا فرمایا اس کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے انبیاء اور رسول کو مبعوث فرمایا اسی سلسلے کی آخری کڑی ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء اور رسول پر خصوصاً ہمارے نبی ہمارے معلم ہمارے مربی ہمارے مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حاضرين الحمد لله رب العالمين کے فضل و احسان سے ہم نے رمضان المبارک کا مہینہ بالکل سکون اور اطمینان اور اللہ کے فضل و کرم سے اس مہینے کی عبادتوں کے ساتھ گزارا آج ہم اللہ سے انعام حاصل کرنے کی غرض سے یہاں حاضر ہوئے ہیں اس اہم ترین موقع پر اہل توحید کے سامنے میں کچھ بنیادی باتیں رکھنا ضروری سمجھتا ہوں جس کا تعلق ہمارے عقائد سے ہمارے اعمال سے ہے جس کی بنیاد پر ہماری کامیابی اور کامرانی ہے معزز حاضرین ہم نے اس ماہ مبارکہ کے اندر جو روزے رکھے ہیں قیام کیا ہے اور صلاۃ کا خصوصیت کے ساتھ اہتمام کیا ہے ذکر و اذکار کیا ہے صدقہ و خیرات کیے ہیں ان سارے اعمال خیر کی قبولیت اللہ تبارک و تعالی نے
उसकी मोहब्बत और उसकी रजा में रखा है। ये सारी इबादतें जो हमने अब तक की हैं, अगर ये रब्बुल आलमीन की रजा के लिए की हैं या रब्बुल आलमीन की मोहब्बत में की हैं, तभी ये हमारी सारी इबादतें काबिल कबूल हैं। इसीलिए कहा गया है, इस्मुन लिकुल्ली मा युहिब्बुहुल्लाहु व यरज़ाहु मिनल अक्वाल वल आमाल ज़ाहिर वल बातिना। ये एक ऐसी इबादत हर उस शय का नाम है जो अल्लाह की मोहब्बत में की जाए, अल्लाह की रज़ा के लिए किए जाए। और अगर ये इबादत आपकी ज़बान से अदा हो रही हो या आपके आमाल के ज़रिए से अदा हो रही हो, अगर इस आमाल में या ज़बान से निकलने वाले अल्फाज के अंदर अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रज़ा के लिए ये उमूर अंजाम दिए जा रहे हैं, तब ये इबादत है और यही अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास काबिल कबूल है। आइए अज़ीज़ान मोहतरम, हम अल्लाह ज़ुल्जलाल वल इकराम से दुआ करें कि अल्लाह ताला इस माह मुबारक के अंदर हमने जो इबादतें की हैं, अल्लाह हमारी इन सारी इबादतों को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाएं। मौजूद हाज़रीन, इंसान के लिए लाजिम और ज़रूरी है कि हम हर वो काम अंजाम दें जो रब्बुल आलमीन को पसंद है, और उस हर उस काम से हम अपने आप को बचा लें जिससे रब्बुल आलमीन नाराज़ होता है, नापसंद करता है। वो उमूर अंजाम दें जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहब्बत करने लग जाए, और उन सारे उमूर से बच जाएं जिनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज़ होता है या नापसंद करता है। जैसे अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तकीन, अल्लाह तबारक व तआला मुत्तकियों को पसंद करता है, मुत्तकियों से मोहब्बत करता है। ये मुत्तकी क्या है? तख्वा इख्तियार करने वाले। ये तख्वा क्या है? अल्लाह का डर अपने दिलों में पैदा करने वाले। ये वो लोग हैं जो शरीयत के सारे अहकामात को मिन व अन मानने वाले, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो अहकामात इनके ऊपर लागू किए हैं, इन अहकामात पर अमल पैरा होने वाले, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन जिन चीज़ों से इन्हें रोक दिया है, इन सारे चीज़ों से रुक जाने का नाम ही तख्वा है। और अगर कोई बंदा अपने दिल के अंदर तख्वा इख्तियार कर लेता है, अपने दिल के अंदर तख्वा पैदा कर लेता है, यकीन जानिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तकीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे ही डरने वाले, ऐसे ही मुत्तकियों से मोहब्बत करता है। और देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास मेयार भी यही चीज है। रब्बुल आलमीन ने कहा या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुउबन व कबाइल लितआरफु इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम। बहुत ही बेहतरीन बात बताई गई है, ऐ इंसानियत, ऐ सारे के सारे लोगों, ये बात जान लो, यकीनन हमने तुमको पैदा किया है एक मर्द से और एक औरत से, और हमने तुम्हारे दरमियान ये खानदान और कबीले बनाए हैं, ये तुम्हारे हसब और नसब, ये तुम्हारे खानदान, ये सब हमने बनाए हैं। किस लिए बनाए हैं? लितआरफू, ताकि तुम एक दूसरे को जान सको, पहचान सको। ये शनाकत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे दरमियान खानदान और कबीले बनाए हैं। लेकिन ये मेयार अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास नहीं है। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम्हारे सबसे मुअज़्ज़ज़ शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास तुम्हारा मुत्तकी बंदा है। अल्लाह से डरने वाले बंदे की ही अल्लाह के पास इज्जत है। इन्हीं लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन इज्जत करेगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाले हैं, और ऐसे ही लोगों से अल्लाह की मोहब्बत है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वजाहत फरमा दी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्ना अल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवारिकुम व अम्वालिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम। यकीनन अल्लाह ज़ुल्जलाल वल इकराम तुम्हारी सूरतों को देखने वाला नहीं है, तुम्हारे माल को देखने वाला नहीं है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला देखने वाला है, तुम्हारे दिलों को देखने वाला है कि दिलों के अंदर कितना तख्वा मौजूद है, और अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल को देखने वाला है कि तुम्हारे इन आमाल के अंदर रब की रज़ा शामिल थी या नहीं थी। अल्लाह ताला तो तुम्हारे दिलों को देखता है और तुम्हारे आमाल को देखता है। और आइए अज़ीज़ान मोहतरम, इसी तरीके से डरने वालों को अल्लाह पसंद करता है, उसका खौफ रखने वालों से अल्लाह मोहब्बत करता है, और साथ में वो लोग जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं,
तंगी में या खुशहाली में उनके ताल्लुक से भी अल्लाह ने कहा वल्लदीना अल्लदीना युनफिकूना फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, वो लोग जो तंगी में और खुशहाली में खर्च करते हैं, वल्काज़िमीन अल्गैज़ और गुस्से को पी जाते हैं, वल्आफीना अनिन्नास और लोगों को माफ कर देते हैं, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे ही नेकोकार लोगों को पसंद करता है। बड़ी अहमियत वाली बात बताई गई है, अल्लाह किन लोगों को पसंद करता है जो माल रखने के बाद खर्च भी करते हैं, तंगी है इसके बावजूद भी जो इनको मयस्सर आ गया इसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, और खर्च करते वक्त इनके दिलों में इनके चेहरों पर कोई बल नहीं पड़ता और इनके दिल तंगी महसूस नहीं करते। जितना इनके पास है उसी में से ही अल्लाह की राह में दे देते हैं। अल्लज़ीना युनफिकूना फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, वो लोग जो खर्च करते हैं तंगी में और खुशहाली में, ये एक इनकी सिफत हो गई। और दूसरी वल्काज़िमीन अल्गैज़, गुस्से को पी जाने वाले। मौजूद हाज़रीन, हम इस बात से बखूबी वाकिफ हैं, ये गुस्सा इंसान को कहां से कहां तक पहुंचा देता है। ये गुस्सा एक दूसरे के दिलों में नफरतें पैदा कर देता है, अदावतें पैदा कर देता है, और एक दूसरे को बहुत दूर तक ले चला जाता है। यही गुस्सा है जिसकी बुनियाद पर शौहर और बीवी अलहदा होते हैं, खुला और तलाक का मामला पेश आता है। यही गुस्सा है कि औलाद माँ बाप से जुदा हो जाती है। यही गुस्सा है बाप बेटे से जुदा हो जाता है, बेटा बाप से जुदा हो जाता है। यही गुस्सा है भाई भाई से अलहदा हो जाता है, एक खानदान दूसरे खानदान से अलहदा हो जाता है, एक दोस्त अपने दोस्त से अलहदा हो जाता है। और ऐसे ही बहुत सारे लोग इन्हीं गुस्से की बुनियाद पर बड़े बड़े उमूर अंजाम दे देते हैं, लेकिन ये अल्लाह की राह में ये अल्लाह के पास मुअज्जज़ नहीं है। कौन से लोग? वल्काज़िमीन अल्गैज़, जो गुस्से को पी जाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला इनसे मोहब्बत करता है। वल्आफीना अनिन्नास, और लोगों को माफ़ कर देते हैं। कौन सा इंसान है जिससे गलती नहीं होती? हर इंसान से गलती होती है। अगर किसी ने कोई गलती की है, उस गलती को लेकर बैठ जाना और इंतकाम का मादा अपने अंदर पैदा करना, अल्लाह को ऐसे बंदे पसंद नहीं है। अल्लाह को तो वो बंदे पसंद हैं, वल्आफीना अनिन्नास, लोगों की गलतियों के बावजूद उन लोगों को माफ कर देते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे मोहसिन बंदों को पसंद करता है। अल्लाह ऐसे लोगों से मोहब्बत करता है जो लोगों की गलतियों को माफ कर देते हैं। ये मादा हमारे अंदर होना जरूरी है। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन तभी हमें पसंद करेगा, तभी अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे मोहब्बत करेगा। फिर उसके बाद आइए, एक इंसान जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहब्बत करता है और उसके आमाल को पसंद करता है, वो कौन सा बंदा है? वल्लाहु युहिब्बुल मुत्ताहिरीन, वो बंदा जिसने पाकी हासिल कर ली। और यहां पर याद रखिए, जाहिरी और बातिनी दोनों पाकी है। जाहिरी तौर पर हम खूबसूरत अंदाज में तैयार हो जाएं, लेकिन हमारी बातिनी पाकी ना हो, हमारे दिल के अंदर निफाक की गंदगी हो, हसद हो, बोग्ज हो, इनाद हो, अदावतें और दुश्मनियां हमारे अंदर मौजूद हो, याद रखिए ये दिल की गंदगी है। जब तक हम दिल के अंदर की इस गंदगी को दूर नहीं करेंगे, अल्लाह जुल जलाल वल इकराम तुम्हारी जाहिरी पाकी को देखकर तुमसे मोहब्बत भी नहीं करेगा। हकीकी मानों में अल्लाह जुल जलाल वल इकराम की मोहब्बत चाहते हो तो फिर तुम्हारे लिए लाजिम और जरूरी है कि अपनी जाहिरी पाकी के साथ अपनी बातिनी पाकी को भी, पाकी की तरफ भी ख्याल करें। मौजूद हाजरीन, हकीकी बात यही है, हमारे दिलों के अंदर ये सारी बुराइयां मौजूद हैं। इसी बुनियाद पर इस बुराई का इजहार हमारी जबान से होता है, इस बुराई का इजहार हमारे कलम से होता है, हमारे आमाल से होता है। अगर ये दिल साफ हो जाए, यहां की गंदगी खत्म हो जाए, तो फिर
सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, एक साले माशरा तश्कील पाएगा। और सबसे बड़ी दौलत इन लोगों को वो मिलेगी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इनसे मोहब्बत करने लग जाएगा। आइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे लोगों को पसंद करता है। जो बंदे तकालीफ़ में मुब्तला हैं, परेशानियों में मुब्तला हैं, आजमाइशों पर आजमाइशें आ रही हैं, इन सारी आजमाइशों के बावजूद अगर वो सब्र से काम लेते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदों को पसंद फरमाता है, ऐसे बंदों से मोहब्बत करता है। वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदों से मोहब्बत करता है जो सब्र करने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदों को पसंद करता है जो सब्र करने वाले हैं। और अगर कोई बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने आ जाए, अपनी गलती का एतराफ़ करे, अपनी गलतियों पर नादिम हो जाए, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, रोए, गिरिया व जारी करे, तौबा व इस्तिग़फ़ार तलब करे, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे बंदों को भी पसंद करता है। वल्लाहु युहिब्बु तव्वाबीन, अल्लाह तबारक व ताला तौबा करने वाले बंदों को पसंद करता है, इनसे मोहब्बत करता है। देखिए, इसमें इंसान का अपना फ़ायदा है। इंसान जब इन भलाइयों की तरफ आएगा, अल्लाह की मोहब्बत नसीब होगी, अल्लाह ताला ऐसे बंदों को पसंद करने लगेगा और अल्लाह ताला उन बंदों को भी पसंद करता है जो अपनी ज़िंदगी के सारे मामलात में अल्लाह जुल जलाल वल इकराम की ज़ात पर भरोसा करते हैं। चाहे वो खुशहाली में हो या तंगी में हो, आराम में हो या मसाइब में मुब्तला हो, हर मसले में ये अल्लाह जुल जलाल वल इकराम की ज़ात पर कामिल भरोसा करते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ऐसे भरोसे करने वालों को पसंद करता है और इनसे मोहब्बत करता है। वल्लाहु युहिब्बुल मुतवक्किलीन, अज़ीज़ान मुहतरम, ये तो हमको मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला इन आमाल से हमसे खुश होता और मोहब्बत करता है, लेकिन कुछ आमाल ऐसे हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं करता। साफ तौर पर कुरान मजीद में बता दिया गया है, वल्लाहु ला युहिब्बुज ज़ालिमीन, अल्लाह तबारक व ताला ज़ालिमीन से मोहब्बत नहीं करता, जुल्म करने वालों से अल्लाह मोहब्बत नहीं करता। वल्लाहु युहिब्बुल मुतकब्बिरीन, तकब्बुर करने वालों से अल्लाह मोहब्बत नहीं करता। और जान लीजिए, अगर किसी इंसान के दिल में राई के दाने के बराबर भी अगर तकब्बुर मौजूद है, मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दलिन मिन किबरिन, अगर किसी के दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर अगर उसके दिल में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना, अल्लाह तबारक व ताला ने उस बंदे के ऊपर जन्नत को हराम कर दिया है। और एक मुकाम पर फरमाते हैं, ला यदखुलून अल जन्ना, वो बंदा जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी अगर तकब्बुर मौजूद है। और ये बहुत बड़ा मर्ज है, और ये मर्ज हमारे अंदर मौजूद है। हर काम के बाद हम कहते हैं कि मैंने ये काम किया है, मैंने ऐसा किया, मैंने ऐसा किया, हर मुकाम पर अपनी तारीफ करते हैं, अल्लाह की तारीफ को भूल जाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ऐसा तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। फिर उसके बाद मैं तफसीलात में गए बगैर इख्तसार के साथ आपके सामने बात रख रहा हूं, वल्लाहु ला युहिब्बुल मुफ्सिदीन, जमीन में फसाद मचाने वाले, फितना फैलाने वाले, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे फसादियों से भी मोहब्बत नहीं करता, ऐसे फसादियों को अल्लाह पसंद नहीं करता। अज़ीज़ान मोहतरम, कुछ लोग होते हैं जिनका मिजाज यही होता है कि हम किसी ना किसी तरीके से लोगों के दरमियान फसाद को बर्पा करें, फसाद को फैलाएं, ये सुकून और इत्मीनान की ज़िंदगी नहीं गुजार सकते जब तक ये लोग फसाद को बर्पा ना कर दें। ऐसे फसाद करने वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी पसंद नहीं फरमाता। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वल्लाहु ला युहिब्बुल मुअतदीन,
और उन सारे लोगों को भी अल्लाह पसंद नहीं करता जो मामलात में हद से ज्यादा आगे बढ़ जाने वाले हों, शराई मामलात हों, दीनी मामलात हों, एतदाल को बाकी रखने के बजाय हुदूद को पार कर जाते हैं, ऐसे लोगों से अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहब्बत नहीं करता। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी बंदे से मोहब्बत नहीं करता और किसी बंदे के इस अमल को पसंद नहीं करता, फिर बताइए कि उसकी इबादतें कैसे कबूल होंगी। इसलिए इंसान को चाहिए कि वो सारे उमूर अंजाम दे जो अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद करता है, जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करता है, उन सारे आमाल से अपने आप को बचा ले जो अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं फरमाता। वल्लाहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, हद से ज़्यादा तजावुज़ करने वालों को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं फरमाता। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल काइनीन, अल्लाह तबारक व ताला काइन लोगों को भी पसंद नहीं फरमाता। वल्लाहु इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरिहीन, इतराने वाले, अकड़ने वाले, शेखी करने वालों को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं फरमाता। इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला कव्वानिन कफूर, और हर नाशुकरे को और खयानतदार को अल्लाह तबारक व ताला पसंद नहीं फरमाता। खयानत के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। बात की खयानत है, एक बात अगर आपके सामने आ गई, अगर वो अमानत में रखनी है तो उसको अमानत में रखना है। बहुत ज़्यादा हम खयानत करने लग जाते हैं और यही खयानत लोगों को दूर करने, लोगों में इख्तलाफ पैदा करने, लोगों में फितना और फसाद पैदा करने में बहुत माविन साबित होती है। इसलिए ऐसी खयानत से भी बचें। और याद रखिए कि ये बहुत अहम तरीन मामला है। खयानत सारी चीज़ों में है, माल में भी है, गुफ्तगू में भी है, मामलात में भी है, हर चीज़ में खयानत से अपने आप को बचाना बहुत ज़रूरी है। तो मौज़ूद हाज़रीन, अल्लाह तबारक व ताला ने भी कुरान मजीद में इसी तरफ इशारा किया है, ला तख़्फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म इन्नस समअ वल बसर वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला, कि देखो जो बात तुम्हें मालूम नहीं है तुम ऐसी बातों के पीछे मत पड़ो, ऐसी बातों के पीछे मत पड़ो, यकीनन तुम्हारी आँख, तुम्हारे कान और तुम्हारे दिल ये अल्लाह के पास पूछे जाने वाले हैं। व्हाट्सएप पर एक खबर आ गई, हमने उसकी तहकीक़ नहीं किया, फौरन उसको फॉरवर्ड कर देते हैं, किसी के ताल्लुक से हमने कुछ सुन लिया फौरन उसको आगे बढ़ा देते हैं, इसका कितना बड़ा नुकसान होगा और इसके बाद हमारे आमाल कैसे ज़ाये होंगे, कल क़यामत वाले दिन हमारा क्या हशर होगा, इसकी कोई फ़िक्र हमको नहीं है। याद रखिए, जितने ज़्यादा इख्तलाफात फैलते हैं ये इख्तलाफात गलतियों की बुनियाद पर बहुत कम, गलत फहमियों की बुनियाद पर बहुत ज़्यादा इख्तलाफात फैलते हैं, और हम गलत फहमी का शिकार होकर हर चीज़ को आगे बढ़ाने लग जाते हैं, ये बहुत बड़ी खयानत है। इससे अपने आप को बचाइए। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ऐसे खायनीन से कभी मोहब्बत करने वाला नहीं है। गर्ज़ ये, मेरे बताने का मकसद यही है कि अल्लाह के वास्ते हम अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने सारे आमाल में, चाहे हमारे वो आमाल ज़ाहरी आमाल हों या हमारे बातिनी आमाल हों या फिर हमारी ज़बान से निकलने वाले अल्फाज हों, इसके अंदर क़ैर होना, अगर हम क़ैर के साथ ये उमूर अंजाम देंगे अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की ये इबादत कहलाएगी। और याद रखिए, हर वो काम अंजाम दें जिससे अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम हमसे मोहब्बत करने लग जाएं, हर उस काम से बच जाएं जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम को रोका है, अगर हम इन चीज़ों को अपने जहन में रख कर अल्लाह की इबादत करने लग जाएं, यकीन जानिए हम ही मुत्तकी हैं, हम ही परहेजगार हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम ही लोगों से मोहब्बत करने वाला है। तो आइए अज़ीज़ान मोहतरम, मौसम की मुनासिबत से मैंने इख्तिसार के साथ चंद बातें आपके सामने रखी हैं, लेकिन अहले ईमान के लिए, अहले तौहीद के लिए एक एक पैगाम जो कुरान का हो या हदीस का हो अमल करने के लिए काफ़ी है। हम यहाँ उठने से पहले इस बात का अज़्म कर लें, इस बात का पक्का इरादा कर लें कि इंशाअल्लाह हम अपनी ज़िंदगी में वो काम अंजाम देंगे
जिससे हमारा रब राजी होगा, जिसको हमारा रब पसंद करेगा। और इंशाअल्लाह हम यहाँ उठने से पहले इस बात का अहद करेंगे, उन सारे उमूर से अपने आप को बचाएंगे जिससे रब तबारक व तआला नाराज होता है। मौजूद हाजरीन, आइए इन्हीं बातों के साथ मैं अल्लाह ज़ुलजलाल वल इकराम से दुआ गो हूँ। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतों फ़िल आखिरती हसनतों वक़ीना अज़ाबन नार। रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना अव अख़तना। रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलता अला लज़ीना मिन क़ब्लिना। ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين। إله العالمين هم گناہگاروں کی مغفرت فرما، اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما، اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اپنا خاص کرم ہم پر نازل فرما، اللہ ہمیں حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، اللہ ہمیں حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، اللہ ہمیں حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں شریروں کی شرارت سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں شریروں کی شرارت سے محفوظ فرما، اللہ ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما، اللہ ظالموں کے ظلم سے ہمیں محفوظ فرما، اللہ ظالموں کے ظلم سے ہمیں محفوظ فرما، اللہ ہم تمام کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ایمان میں ہمیں سچا اور راسخ بنا دے، اے اللہ دین میں استقامت عطا فرما، اللہ ہماری جان کی حفاظت فرما، ہمارے مال کی حفاظت فرما، ہماری عزتوں کی حفاظت فرما، اللہ ہماری جان کی حفاظت فرما، ہمارے مال کی حفاظت فرما اور ہمارے عزتوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر قسم کے عیبوں سے ہمیں پاک فرما، اے اللہ ہر قسم کے ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ہمیں محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں نیک بنا، اللہ متقی بنا، پرہیزگار بنا، اچھے اخلاق والا بنا، اللہ ہمیں اچھے صفات والا بنا، اللہ ہمیں بد زبانی سے محفوظ فرما، بد اخلاقی سے محفوظ فرما، بد کرداری سے محفوظ فرما، ہر قسم کی بےہودگی سے محفوظ فرما، اللہ ہمیں نیک بنا دے، ہماری اولاد کو نیک بنا دے، ہمارے ماں باپ کا ہمیں خدمت گزار بنا دے، ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما، ہمارے دلوں میں خلوص عطا فرما، اور ہر قسم کے اختلاف سے انتشار سے اللہ ہمیں محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں عزت کی زندگی نصیب فرما، اے اللہ ہمارے دلوں کے اندر جو حسد کا مادہ ہے، جو بغض کا مادہ ہے، جو کینہ ہے، اے اللہ ہمارے دلوں کو صاف و شفاف فرما، اے اللہ ہمارے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما، جن کو ماں باپ مل گئے ہیں یا ان دونوں میں سے کوئی ایک بقید حیات ہیں، اے اللہ ان کی خدمت کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ماں باپ کی نافرمانی سے محفوظ فرما، اللہ ہمیں ماں باپ کی نافرمانی سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمارے جو رشتہ داریاں تو نے قائم کی ہیں ان رشتہ داریوں کا پاس و لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرما، شوہر اور بیوی میں محبت عطا فرما، ماں باپ میں محبت عطا فرما، بھائی بہن میں محبت عطا فرما، رشتہ داروں میں دوست احباب میں محبت عطا فرما، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے ماں باپ کو ہمارے اوپر تادیر ہمارا سایہ بنا کر رکھ دے، اے اللہ تو ان کی بزرگی میں ہمیں خدمت کرنے کا بہترین موقع عنایت فرما دے، اے اللہ ہم سے جو اب تک غلطیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں کو معاف فرما، اے اللہ ہر قسم کی مصیبت سے پریشانی سے ہم تمام کو محفوظ فرما، بلکہ ہمارے سارے مسلمانوں کو محفوظ فرما، اے اللہ ہر قسم کی بیماری سے ہمیں محفوظ فرما، ہر قسم کی آفت سے محفوظ فرما، ہر قسم کی وحشت سے ہمیں محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں سکون عطا فرما، اے اللہ ہمیں امن عطا فرما، اے اللہ ہمارے اندر عافیت عطا فرما، اے اللہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں تو انہیں شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما، اور خصوصاً اس موقع پر میں آپ کے سامنے
हमारी जमीयत के इंतहाई बुजुर्ग और मुखलिस जिसको सारे लोग जानते हैं मौलाना मोहम्मद अब्दुर्रहमान फारूकी साहब, जो इसी रमज़ान में इस दारे फ़ानी से कूच कर गए हैं। हम इस मौसूफ के हक़ में दुआ करते हैं, अल्लाह मौलाना अब्दुर्रहमान फारूकी साहब की गलतियों को माफ़ फरमा, इनकी गलतियों को माफ़ फरमा, इनके ख़ताओं को दरगुजर फरमा, अल्लाह इनके हसनात को कबूल फरमा, अल्लाह इनके अखलास को कबूल फरमा, अल्लाह इन्होंने दीन इस्लाम के लिए जो खिदमतें की हैं अल्लाह इनकी खिदमतों को कबूल फरमा, अल्लाह इन्हें कबर की तारीकी से, कबर की तंगी से, हशरातुल अर्ज से अल्लाह महफूज फरमा, अल्लाह अपना ख़ास करम, अपना रहम और अपनी रहमत इनकी खबर पर नाजिल फरमा, इनकी खबर को कुशादा फरमा, नूर अता फरमा। ऐ अल्लाह जो हम में बीमार हैं, जो परेशान हाल हैं, जो हस्पतालों में मौजूद हैं, ऐ अल्लाह तुम इन तमाम को शिफाए कामिला आजिला नसीब फरमा। मैं इस मौके पर कहूँ मौलाना इम्तियाज़ आलम खान मोहम्मदी के वालिद मोहतरम जो मेरे खुसर होते हैं, इस वक्त वो बिस्तर पर हैं, वो इस ईदगाह में पाबंदी के साथ आया करते थे लेकिन अब बिस्तर पर हैं। आप इनके हक़ में भी दुआ करें कि अल्लाह ताला इन्हें सेहत कामिला आजिला नसीब फरमाए, जिस तकलीफ़ में, जिस दर्द में ये मुब्तला हैं ऐ अल्लाह उससे इन्हें राहत अता फरमा। अल्लाह जितने लोग दुआओं की अपील की है ऐ अल्लाह इन तमाम को शिफाए कामिला आजिला नसीब फरमा। ऐ अल्लाह इस मौके पर खुसूसियत के साथ मैं अल्लाह जुल जलाल वल इकराम से दुआ करूँगा, हम जिस तपिश के अंदर, जिस शिद्दत के अंदर बैठे हैं, ये धूप की शिद्दत है, हमारे हलक सूखने लग जाते हैं, हमारे होठ सूख जाते हैं, ऐसे वक्त में भी हम अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद ना करें तो ये हमारी बड़ी बदनसीबी होगी। मैं उससे पहले एक बात कहूँ कि अगर पानी चाहते हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा फ़कुल तस्तग़फिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिद्रारा, कि लोगों तुम अल्लाह तबारक व ताला से इस्तिग़फ़ार तलब करो, वो रब्बुल आलमीन तुम्हारे लिए आसमान से मौसलाधार बारिश बरसाएगा। यकीनन हम ख़ताकार हैं, हम गलतकार हैं, हमसे गलतियाँ हुई हैं, हमने अपने रब को नाराज़ किया है, अल्लाह हम तुझसे माफ़ी मांगते हैं, अल्लाह हम तुझसे माफ़ी मांगते हैं, अल्लाहुम्मा ग़फिर लना, अल्लाहुम्मा ग़फिर लना, अल्लाहुम्मा ग़फिर लना, अल्लाहुम्मा रहमना, अल्लाहुम्मा रहमना, अल्लाहुम्मा रहमना, अल्लाहुम्मा अग़िसना, अल्लाहुम्मा अग़िसना, अल्लाहुम्मा अग़िसना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना ग़ैसम मुग़ीसम मरीअम मुरीअन नाफ़ियन ग़ैर ज़ारिन आजिलन ग़ैर आजिल। अल्लाहुम्मा इस्क़िना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना, अल्लाहुम्मा इस्क़िना ग़ैसम मुग़ीसम मरीअम मुरीअन नाफ़ियन ग़ैर ज़ारिन आजिलन ग़ैर आजिल। ऐ अल्लाह हम तमाम बारिश के लिए परेशान हाल हैं, इस मैदान में बूढ़े भी मौजूद हैं, जवान भी मौजूद हैं, मासूम बच्चे भी मौजूद हैं, ख़वातीन भी मौजूद हैं। ऐ अल्लाह हमारी ये फितरत है, हम तेरे सिवा किसी के सामने हाथ फैलाने वाले नहीं हैं, हम तेरे अलावा किसी से मांगने वाले नहीं हैं। ऐ अल्लाह हमारे हाथों की लाज रख ले, हमारी इस पुकार की लाज रख ले। ऐ अल्लाह हमारी इस पुकार को खाली ना लौटा, ऐ अल्लाह हम पर मौसलाधार बारिश नाजिल फरमा, फ़ायदेमंद बारिश नाजिल फरमा, ऐ अल्लाह नुकसानदेह बारिश से हमें महफूज फरमा, ऐ अल्लाह जो गर्मी की शिद्दत है इस शिद्दत से हमें राहत नसीब फरमा, ऐ अल्लाह अपना करम नाजिल फरमा, ऐ अल्लाह अपनी रहमत नाजिल फरमा, ऐ अल्लाह हमारी गलतियों को माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, यकीनन हमने बहुत सारे गुनाह किए हैं जिससे तू नाराज़ होकर अपनी बारिश को रोक लिया है। ऐ अल्लाह हम तुझसे आजिज़ी के साथ इल्तिजा करते हैं, इलाहुल आलमीन हमारे गलतियों को माफ़ फरमा कर, हमारे गुनाहों को बख्श कर, ऐ अल्लाह हम पर बारिश नाजिल फरमा। और जो लोग परेशान हाल हैं, जो मुसीबत ज़दा हैं, जिनकी बच्चियां घरों में बैठी हैं, जिनके कारोबार नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इन तमाम के मसाइल को तू हल फरमा दे। और जो परेशान हाल हैं, जिनका कोई सहारा नहीं है, इलाहुल आलमीन तू उनका सहारा बन जा। जहां कहीं भी हमारे मुसलमान भाई परेशानियों में अपनी ज़िंदगी काट रहे हैं, बेसहारा हैं, बेयारो मददगार हैं, यकीनन तू ही उनका सहारा है। ऐ अल्लाह तू उनके लिए आसानियां पैदा फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारा ये शहर जिसमें हम अमन के साथ, सुकून के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह तेरी इबादत कर रहे हैं, ऐ अल्लाह इस शहर को ऐसा ही अमन वाला शहर बना कर रख। ऐ अल्लाह यहाँ की हुकूमत को जालिम हुकूमत बनने से महफूज फरमा। ऐ अल्लाह यहाँ की हुकूमत को हमारे ऊपर रहमदिली के साथ मामला करने की तौफीक अता फरमा।
पुलिस इंतज़ामिया जो हमारा हमेशा साथ देता है, ऐ अल्लाह इनके दिलों में हम मुसलमानों की मोहब्बत अता फरमा, उल्फत अता फरमा। ऐ अल्लाह इन तमाम लोगों को दीन की समझ अता फरमा, दीन की समझ इन्हें अता फरमा, दीन की हिदायत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह इन में से अगर इस्लाम के दायरे में दाखिल हो जाएं, दीन की हक्कानियत को जान ले, तो यकीनन ये भी तेरे पक्के और सच्चे बंदे बन जाएंगे। ऐ अल्लाह हमारे इन दुआओं को कबूल फरमा। تقبل الله منا ومنكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। आप तमाम की खिदमत में ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ।